सबसे हटके है ये एंड आई लव द क्वालिटी। ओके, यहाँ पर ये क्विक गाइड है और सबसे ऊपर है आहा, ओ हो लुक्स प्रीमियम यार। तो बैक से देखने में लुक देखो भाई, काफी क्लासिक सा लग रहा है। ओके, बाकी बॉक्स में और देख लेते हैं। ओहो, ये देखो ऊह यंत्र। Hello family members, welcome back to my channel. ओके, ये टाइप A टू टाइप C केबल है और ये हमारे पास चार्जर है और ये 45 वॉट चार्जर है। चलो अनबॉक्सिंग खत्म, बॉक्स में इतना ही है। अब काम की बात करते हैं और ये है Oppo के 13X 5G का फर्स्ट लुक। फ्रंट से देखने में ये कुछ ऐसा लगता है और रियर साइड से देखने पे ये कुछ ऐसा लगता है। लिटरली अगर इसके डिजाइन लुक को आप पहली बार